सो कैसे हो गाइस, उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। ये मैं इस टाइम पे वीडियो शूट कर रहा हूँ। आपके सामने एक ब्लैक एंड वाइट डॉगी है, ये फीमेल है और जस्ट ये प्रेग्नेंट है, ठीक है। ये प्रेग्नेंट है और एक ब्लैक कलर की ये डॉगी है, ठीक है। तो ये प्रेग्नेंट थी, तो उससे पहले से ही मैं आप सबको ही पता है, और जो मेरे इधर कॉलोनी के दोस्त है मेरे, सबको पता है कि मैं डॉग फीडिंग करता रहता हूँ, मतलब कि डॉग को फीडिंग करवाता रहता हूँ। तो ये मेरा कुत्ता था और छोटी सी मेरी कुत्ते थी, ये भी ठीक है। देखो मैं जिस डॉगी को ना खाना खिलाता था ना, उसने बच्चे दिए थे, वो दिखाता हूँ। एक और ये उसी फीमेल डॉगी के बच्चे हैं, ब्लैक एंड वाइट, जिसको मैं खाना खिलाया था। कह रहे हैं इसने टोटल 13 बच्चों को जन्म दिया था, जिसमें से 3 एक्सपायर हो गए थे और बाकी जो हैं वो 10 के 10 सामने हैं। 13 बच्चों को जन्म दिया है और इनकी माँ भी भागी है और इनके लिए यहाँ पे सेटअप था। इनको छोड़ता हूँ वापिस इनके यहीं पे।